बिसमिल्ल अरमान इब्राहिम असलम दिस इज़ मी फ्रॉम अनमोल किचन हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ तो व्यूवर्स आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी एक सब्ज़ी के छिलकों की रेसिपी तो वो रेसिपी हम बनाएंगे करेले के छिलके से करेले के छिलके का हम बनाएंगे ऑमलेट स्पेशली फॉर डायबिटीज़ पेशेंट ख़ुदा न खास्तान अगर आपके घर पर कोई डायबिटी पेशेंट है तो आप उसके लिए ये रेसिपी बना के उसको दें और फिर ये बहुत ही ज़बरदस्त होती है डायबिटीज़ पेशेंट के लिए तो चले हम इसको देखते हैं कि बनाना किस तरह से है सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिए है करेले के छिलके करेले जब भी बनाएं तो आप उनके छिलकों को वेस्ट मत किया करें ठीक है और साथ ही मैंने ले लिए हैं दो एग हैं मेरे पास नमक है मेरे पास वन टी स्पून हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून हल्दी टू पिंच है मेरे पास साबुत जीरा और ये है साथ में पिसा हुआ गर्म मसाला हाफ़ टी स्पून एक अदर छोटे साइज़ की टमाटर को बारीक कट कर लिया है दो अध हरी मिर्चें हैं और टू टेबल स्पून हैं मेरे पास चॉप ऑनियन तो चलें हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ सबसे पहले मैंने एक पैन को चूल्हे के ऊपर रख दिया और फ्लेम को कर दिया ऑन इसके अंदर मैं सबसे पहले ऐड करूँगी टू टेबल स्पून ऑइल टू टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे करेले के छिलके इन छिलकों को हम करेंगे नॉर्मल आंच के ऊपर लगभग फाइव मिनट्स के लिए फ्राई कर लेंगे अच्छे से तो इनको फ्राई होने देते हैं तो करेले के छिलके हमारे जो है यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं ये ऊपर जो फॉर्म सा आ रहा है झाग सी ये करेले के छिलके की कड़वाहट की वजह से है बट आपने इसको नमक वगैरह लगा के कड़वाहट दूर करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करनी क्योंकि कड़वा होना ही करेले की खूबी होती है तो ये हमारा करेले जो है छिलके यहाँ पे हो चुके हैं फ्राई अभी फ्लेम को ऑन ऑफ़ कर देते हैं तो यहाँ पे करेले के छिलकों को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में ऑयल के समेत एक बॉल में ट्रांसफर कर लेते हैं सबको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं अभी अभी यहाँ पे हम ये सब डाल देंगे प्याज मिर्च और टमाटर ये गया इसके अंदर साथ ही हम इसमें अपने सारे स्पाइसेस ऐड कर देंगे ये गए इसके अंदर कटा हुआ धनिया सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे एग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये दोनों एग हम वन बाई वन डाल देंगे इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब कुछ चलें इनको मिक्स करने के बाद उसी पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे वन टेबल स्पून तकरीबन तो थोड़ा सा गर्म हो लेने देते हैं ऑयल को ऑयल गर्म हो चुका है पूरा मिक्सर हम इसके अंदर डाल देंगे इसमें लामानरिम इसको पूरे को फैला के हम इसके अंदर डाल देंगे इसको अच्छे से फैला देंगे हम पैन में अच्छे से फैलाने के बाद हम इसके ऊपर लिड लगा देंगे एक साइड को टू मिनट्स के लिए कुक करके अब हम इसको टर्न कर देंगे तो चलिए हम इसको करते हैं टर्न अभी तो करेले के छिलके का ऑमलेट जो है हमारा दोनों साइड से कुक हो चुके अच्छे से ये देख सकते हैं आप ये रेडी है फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको हम कर लेंगे डिश आउटे ये देखें आप कितनी जल्दी जल्दी सर कितना अच्छा ज़बरदस्त ऑमलेट जो है वो बन हमारा तैयार हुआ है तो करेले की छिलके की रेसिपी का ऑमलेट अगर अच्छा लगे आपको तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें अनमोल किचन से मुझे दीजिए इजाज़त एक नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी तब तक के लिए हाफिज